नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार। उमंग स्टडी में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग प्रेजेंट हैं TCS I-1 डिजिटल जोन धनबाद झारखंड के सामने में, और हमारे सामने कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि RRB NTPC की टाइपिंग टेस्ट की परीक्षा देने के लिए आए हुए हैं। और ये सारे के सारे स्टूडेंट थर्ड शिफ्ट के स्टूडेंट हैं, और इनका जो रिपोर्टिंग टाइम है वो था दोपहर के 1:30 यानी कि 1:30 बजे। और अभी टाइम की बात करते हैं तो टाइम हो रहा है दोपहर के 1:59। तो लगभग आधा घंटा डिले हो चुका है, और इन स्टूडेंट्स को अभी तक एंट्री नहीं मिल पाई है। तो सेकेंड शिफ्ट में हालांकि अभी तक जानकारी मिल रही है किसी अदर सेंटर्स पे स्मूथली परीक्षा हुई है। फर्स्ट शिफ्ट की परीक्षा ऑलरेडी कैंसिल की जा चुकी है। अभी भी ये जो स्टूडेंट्स हैं ये संशय में पड़े हुए हैं कि हमारी जो परीक्षा है वो होगी या रद्द होगी, सेकेंड शिफ्ट के विद्यार्थी निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, निकलेंगे तो कब निकलेंगे। तो ये जो मतलब चीज़ें हैं, जब आपको पहले से पता है कि आपकी परीक्षा होने वाली है और ऐसा नहीं है कि कोई भी प्रक्रिया इसमें नहीं इन्वॉल्व है, तो इस तरह से कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को की जो परेशानियाँ होती है उसे हर किसी को मिलकर के समझना होगा और उसे रिजॉल्व करने का प्रयास करना होगा। आइए हम लोग स्टूडेंट से मिलते हैं और जानने का प्रयास करेंगे। तो कहाँ से आए परीक्षा देने के लिए आप? विफोड़ मंदिर धनबाद। मतलब धनबाद से ही है। तो कौन सा शिफ्ट में आपकी परीक्षा है? थर्ड में। उसकी रिपोर्टिंग टाइम क्या है? 1:30 बजे। 1:30 बजे। और अभी लगभग 2 बज चुके हैं। 2 बज चुका। तो थर्ड शिफ्ट के किसी भी स्टूडेंट की अभी तक एंट्री नहीं हुई? नहीं हुए। किसी तरह का कोई इंस्ट्रक्शंस जो अंदर से दिया गया आप सभी स्टूडेंट्स के लिए? नहीं, कुछ भी नहीं दिए गए। अभी तक कोई अनाउंसमेंट भी नहीं हुआ है? ऐसा कुछ नहीं है। जैसे कि सेकेंड शिफ्ट के टाइम में अनाउंसमेंट हुई थी कि फर्स्ट शिफ्ट के टाइम अनाउंसमेंट हुई थी कि सेकंड शिफ्ट के जो भी स्टूडेंट्स हैं वो पेशेंस बनाए रखें, थोड़ा सा डिले होगा। तो ऐसा इंस्ट्रक्शंस आप सभी कुछ भी नहीं दिया गया? कुछ भी नहीं। 11:30 बजे से हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं, लेकिन ऐसा तो कुछ है, ऐसा इंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है कि एग्ज़ाम कब से रिस्टार्ट होगा, कब से आप लोग का इंटीग्रेट दिया जाएगा। ऐसा तो कुछ मतलब नोटिस भी नहीं दिया जा रहा है हम लोग का। हम लोग का लग रहा है कब एग्ज़ाम वो ख़त्म होगा, मतलब एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद ही हम लोग को इंटीग्रेट ले पाएगा वहाँ पे। तो देखते हैं मतलब कि कब तक वहाँ पे कुछ मतलब इन्फॉर्मेशन का निकल के आता है। तो फर्स्ट शिफ्ट की परीक्षा ऑलरेडी कैंसिल हो चुकी है। तो क्या लगता है सेकंड शिफ्ट की परीक्षा स्मूथली हो पाएगी और आप लोगों की थर्ड शिफ्ट की परीक्षा स्मूथली हो पाएगी? ये तो अब संशय में है, दुविधा में हम भी है। अच्छा। जब निकलेगा तो पता लगेगा। हाँ, अभी भी लग रहा है सर संशय में। परीक्षा हुए थे वो भी मतलब संशय में ही था, और उसके पहले सेकंड शिफ्ट वाले विद्यार्थियों को नोटिस कर दिया गया था कि आप लोग की परीक्षा थोड़ा डिले हो सकती है, लेकिन हम लोग को अभी तक 2 बज गया और किसी प्रकार का नोटिफिकेशन भी नहीं मिला है। तो ये तो मतलब कहना तो मुश्किल है कि होगी या ना होगी। सेकंड शिफ्ट का कैसा गया ना गया, ये तो बाहर निकलेंगे उसके बाद ही पता चल पाएगा। अंदर में शिफ्ट का कैंसिल कर दिया होगा, क्या कि 1:30 बजे थर्ड शिफ्ट का टाइमिंग था, रिपोर्टिंग टाइम, और अभी तक हम लोग को बाहर रखा गया है। इसलिए हो सकता है सेकंड शिफ्ट का भी कैंसिल कर दिया होगा, पता नहीं। कुछ ना कुछ तो गड़बड़ चल रहा है। कुछ ना कुछ जरूर चल रहा है, जरूर, क्या कि कुछ तो इन्फॉर्मेशन देना चाहिए था ना अंदर से। नहीं होना चाहिए। हाँ, सेंटर पर भी लगता है इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। अगर रहता तो हम लोग को प्रोवाइड किया जाता, क्या कि 2 बज गया, ऑलरेडी 30 मिनट लेट हो चुके हैं और किसी प्रकार का इन्फॉर्मेशन नहीं है। ये टाइम है सर, आधा घंटा लेट हो गया, कम से कम कुछ भी तो बता देते कि हाँ इतना बजे से इंटीग्रेट होगा, 3 बजे से इंटीग्रेट होगा, 2:30 बजे से इंटीग्रेट होगा। कब तक वेट किया जाएगा ऐसा? हम लोग 11 साढ़े 11 बजे से आए हुए हैं मतलब सेंटर मतलब यहाँ पे, तो 2-2.5 घंटा कम से कम कुछ तो इंस्ट्रक्शन वहाँ पे अगर दे दिया जाता कि आप लोग का भी आधा 1 घंटा अगर लेट से लिया जाएगा, वहाँ पे इंटी आप लोग का 2 बजे से लिया जाएगा, 3 बजे से लिया जाएगा, कुछ तो अगर होता सर यहाँ पे। तो हम लोग वेट कर रहे हैं, देखते हैं कि कब एग्जाम अगर खत्म होगा, कब हम लोग को बुलाया जाएगा वहाँ पे। उस हिसाब से हम लोग भी मतलब एक जगह बैठे हुए हैं हम लोग यहाँ पे, जहाँ से लगता है सेकंड शिफ्ट का कैंसिल होगा तो लगता है चारों शिफ्ट लगभग कैंसिल माना जाएगा। सेकंड शिफ्ट कैंसिल होता है। हाँ, चारों शिफ्ट में भी कैंसिल हो सकता है। चौथा शिफ्ट भी लगता है अब होने का चांस नहीं है, क्योंकि मेरा तो चौथा शिफ्ट में है। आपका चौथा शिफ्ट है? यस सर। और किसी को कुछ कहना है? ऑफिशियल मतलब आ गया है नोटिस जो कैंसिल हुआ है, तो उसका बाद में डेट आएगा, लेकिन सेकंड, थर्ड और फोर्थ का आज ही होगा। आपका कौन सा शिफ्ट है? मेरा थर्ड शिफ्ट में है, लेकिन डिले हो रहा है। डिले हो रहा है। 1:30 से 2:30 रिपोर्टिंग था और 3 बजे से स्टार्ट था, लेकिन आने के लिए फिर गाड़ी का भी सुविधा नहीं है। सब जो ट्रेन था वो तो ऑफ है, क्योंकि हम लोग का 3 बजे एग्जाम स्टार्ट था, 10 मिनट चलता है, उसके बाद हम लोग को 4 बजे गाड़ी था। इस तरह से अभी ही लेट कर दिया, तो हम लोग फिर घर कैसे जाएंगे? रात को रुकेंगे कहाँ हम लोग? बहुत सारे हम लोग गिरिडीह से आए हैं। सब पहले से ही टिकट सब करवाया हो रहा है सर। अब मतलब अब ट्रेन भी छूट जाएगा वहाँ पे। ऐसा भी नहीं है कि 1-2 घंटा पे यहाँ पे ट्रेन जाने के लिए पटना है, ऐसा भी नहीं होता है। तो अब तो फिर ट्रेन को टिकट को भी कैंसिल करवाना पड़ेगा, ऐसा की स्थिति अगर होता है तो। ठीक है, थैंक यू एंड विश यू ऑल द बेस्ट। तो फ्रेंड्स, जैसा ही सेकंड शिफ्ट के स्टूडेंट्स बाहर निकलेंगे उनका भी हम लोग आपको एग्जामिनेशन रिव्यू प्रोवाइड करवाएंगे। साथ ही थर्ड शिफ्ट के जो स्टूडेंट जिनकी परीक्षा होती है तो इन स्टूडेंट्स का भी रिव्यू हम लोग आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो हमारा ये ग्राउंड रिपोर्टिंग आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो लाइक और शेयर कीजिएगा।
मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।